हेलो फ्रेंड्स, मैं पारुल हॉस्पिटल टोहाना की तरफ से आप सभी को बताना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ ऑडियोमेट्री एंड स्पीच डिपार्टमेंट पूरी तरह से फंक्शनल है। तो अगर आपको कान की सुनवाई का कोई भी इश्यू है तो आप इसकी जांच के लिए पीटी टेस्ट भी करवा सकते हैं। और साथ ही हमारे यहाँ न्यूबॉर्न बेबीज की कान की सुनवाई की जांच के लिए ओई और बेरा टेस्टों की सुविधाएं भी उपलब्ध हैं। तो ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और ज्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पे चल रहे नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए। थैंक यू सो मच।